मेरी बहन क्लासेस करके ऑटो से घर आ रही थी, भैया एमजी रोड। तभी ऑटो वाले ने उसे अकेले में देखकर रास्ता बदल दिया। भैया कहाँ जा रहे हो, प्लीज रुकाओ। अबे तो ठीक तो है ना? हाँ लेकिन मैं मुसीबत में हुई है, तुम्हें कैसे पता चला? अरे कल नाइट में मैंने अपने फोन में सीक्रेट ऐप इंस्टॉल की थी एंड जब तुम लेट नाइट पढ़ाई करते सो गई थी, तुम्हारा फोन लेकर क्यूआर कोड स्कैन किया एंड ये ऐप डाउनलोड करके तुम्हारे फोन को मेरे फोन से कनेक्ट कर दिया, जिससे मैं तुम्हारी लाइव लोकेशन या तुम्हारे आसपास क्या हो रहा है ये सब मैं इस रिमोट कैमरा ऑप्शन से मेरे फोन में ही देखकर डायरेक्ट वहाँ पहुंच। तो अगर आपके घर में भी बच्चे या फिर लेडीज अकेले आते जाते रहते हैं तो उनके सेफ्टी के लिए फ्लैशगेट किड्स पेरेंटल ऐप अभी इंस्टॉल करो एंड जैसे आप उसे दूसरे फोन से स्कैन करके कनेक्ट कर लोगे, देन एग्जैक्ट लोकेशन यहाँ तक कि किसका फोन कॉल आया है, क्या टेक्स्ट कर रहे हैं, ये सब कुछ पता कर सकते हो। तो ये ऐप आप किसके फोन में इंस्टॉल करोगे कमेंट में जरूर बताओ एंड ये वीडियो अपने फैमिली मेंबर्स एंड दोस्तों को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो। मैंने परमिशन के बिना फोन को हाथ कैसे लगाया? दोस्तों परमिशन लेकर ही करना।